चिंटू शादी करके आता है। खुशी पूछती है, ये कौन है? चिंटू कहता है, मेरी बीवी यही रहेगी। खुशी गुस्से में कहती है, मैं मस्त पार्टी करूंगी, और चली जाती है। रात को खुशी नशे में लौटती है। चिंटू कहता है, अरे तुमने ड्रिंक भी कर ली? सुबह खुशी चिंटू को माही के साथ देखती है और रोने लगती है। चिंटू कहता है, माही मुझे टीका लगाओ। खुशी खुद टीका लगा देती है। खुशी रोती है, मुझे चिंटू चाहिए। मुझे पता है तुम सब लड़की की वीडियो लाइक तुरंत करते हो, लेकिन आज इस गरीब माँ को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में माँ लिखकर अपने 5 दोस्तों को शेयर जरूर करना। माही कहती है, मेरे पेट में चिंटू का बच्चा है। खुशी कहती है, अब हम बहन बनकर इसी घर में रहेंगे।